आजकल रात में दुकानों में चोरी होना एक आम बात बन गई है। चोर रात में चालाकी के साथ दुकान के ताले तोड़ते हैं और शटर उठा के अंदर एंट्री कर लेते हैं और फिर पूरी चोरी को अंजाम देते हैं। उस चोरी को रोकने के प्रयास में हमने ये डिवाइस बनाया है, शटर सायरन, जो कि हर तरीके की दुकान के शटर में आसानी के साथ फिक्स हो जाता है। इसको फिक्स करने की लोकेशन शटर का ये नीचे वाला पार्ट, जिसपे कि आप सेंटर लॉक भी लगाया होता है, ये एक प्लेट होती है पूरी। इस प्लेट पे आप कहीं भी इसको फिक्स कर सकते हैं। ये डिवाइस इस तरीके से ड्रिल से 2 होल इस तरफ किए जाएंगे, 2 होल इस तरफ किए जाएंगे और डिवाइस फिक्स कर दी जाएगी। जब ये डिवाइस फिक्स करेंगे तो ये पिन शटर से बाहर निकलेगी, जो कि शटर बंद करने पे ज़मीन से दबकर दबेगी। इस डिवाइस को ऑपरेट करना बहुत ही आसान है। जब आप अपनी दुकान को बंद करेंगे, दुकान को बंद करने से पहले इस की को ऑन करना है और चाबी अपने साथ ले जाके बाहर जाना है। शटर डाउन करेंगे तो शटर जब डाउन होगा तो ये पिन ज़मीन से लग के दब जाएगी। लाइट ये जल रही है, 15-20 सेकंड लाइट जलेगी। की ऑन करने के बाद आप बाहर आके अपने लॉक वगैरह कंप्लीट कर रहे होंगे, तब ये लाइट बंद हो जाएगी। आप जा चुके हैं, लाइट बंद हो चुकी है। अब कोई भी अगर एंट्री होती है तो शटर उठते ही जो पिन दब गई थी वो पिन वापस से रिलीज़ हो जाएगी और यहाँ पे एक रेड लाइट जलेगी। अगर आप आए हैं तो आप जो अपनी की ले गए थे उस की से इस डिवाइस को बंद कर देंगे। लेकिन अगर इसे बंद नहीं किया गया की से 10 से 15 सेकंड में, तो बजना स्टार्ट हो जाएगी। ये डिवाइस फिर अपनी ही की से बंद होगी। इसके अलावा इसको बंद करने का कोई दूसरा उपाय